कि तरावी की जमात मुख्तलिफ जगहों पे कायम होती है तो फ़र्ज़ नमाज भी वहीं पढ़ रहे होते हैं। ये बिल्कुल ठीक नहीं है। करीब में अगर मस्जिद मौजूद है तो इशा के 4 फ़र्ज़ मस्जिद में पढ़ना वाजिब हैं। अगर करीब में मस्जिद मौजूद है और तरावी की वजह से लोग मस्जिद की 4 फ़र्ज़ की जमात को छोड़ देंगे तो गुनहगार होंगे। तो इसलिए मस्जिद की जमात फ़र्ज़ नमाज बहरहाल मस्जिद में पढ़ना वाजिब है अगर करीब में कोई मस्जिद मौजूद है। आजकल ये होने लगा है कि तरावी की जमात मुख्तलिफ जगहों पे कायम होती है तो फ़र्ज़ नमाज भी वहीं पढ़ रहे होते हैं। ये बिल्कुल ठीक नहीं है। करीब में अगर मस्जिद मौजूद है तो इशा के 4 फ़र्ज़ मस्जिद में पढ़ना वाजिब हैं। अगर करीब में मस्जिद मौजूद है और तरावी की वजह से लोग मस्जिद की 4 फ़र्ज़ की जमात को छोड़ देंगे तो गुनहगार होंगे। तो इसलिए मस्जिद की जमात फ़र्ज़ नमाज बहरहाल मस्जिद में पढ़ना वाजिब है अगर करीब में कोई मस्जिद मौजूद है।